प्रीत न कीजे पंची जैसी, पेड सूखे उड़ जाए, प्रीत कीजे मचली जैसी, जल सूखे मर जाए एक दिन एक चड़िया चड़े से बोली, मुझे छोड़ कर कभी उड़ तो नहीं चाओगे चड़े ने कहा उड़ जाओं तो तुम पकड लेना, चड़िया बोली, मैं तुम्हें पकड तो सकती हूँ, पर फिर पातो नहीं सकती ये सुन चड़े की आँखों से आशू आ गए और उसने अपने सारे पंख तोड़ दिये, फिर चड़िया से बोला, अब हम हमेशा साथ रहेंगे एक दिन जोर से तूफान आया, चड़े ने चड़िया से कहा, जाओ, तुम उड़ जाओ, मेरे तो पंख नहीं है, मैं उड़ नहीं सकता अपना खयाल रखना ये कहकर चड़िया उड़ गई, जब तूफान थमा, तो चड़िया वापस आई, उसने देखा चड़ा मर चुका था, और एक डाली पर लिखा था काश, वो एक बार तो कहती कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती, तो शायद मैं तूफान के आने से पहले न मरता किसी से साथ निभाने का वाइदा करो, तो जीवन भर निभाओ एक बार राधा ने क्रिश्न से पूछा, गुस्सा क्या है? क्रिश्न ने खूबसूरत जवाब दिया, किसी के गलती की सजा खुद को देना राधा ने कृष्ण से पूछा दोस्त और प्यार में क्या अंतर होता है कृष्णा ने मुस्कुरा कर कहा प्यार सोना है और दोस्त हीरा सोना तूटकर दुबारा बन सकता है मगर हीरा नहीं राधा ने पूछा मैं कहां कहां हूँ कृष्णा ने कहा मेरे दिल में, मेरी सासों में, मेरी धड़कन में, मेरे तन मन में, तुम हर जगा हो राधे राधा ने फिर पूछा, तो फिर मैं कहां नहीं हूँ क्रिश्ना ने कहा मेरी तिस्मत में राधा ने फिर क्रिश्ना से पूछा, प्यार का असली मतलब क्या होता है प्रश्णा ने हसकर कहा जहां मतलब होता है वहां प्यार कहा होता है कोई भी मनुष्य किस बात को किस तरह से समझता है ये उसकी मानसिक्ता तै करती है कोई दूसरों की थाली से छीन कर खाने में अपनी शान समझता है तो कोई अपनी थाली से दूसरों को निवाला खिला कर संतुस्ट होता है सारा खेल, संसकारों, समझ और मानसिक्ता का ही तो है लेकिन ये बात तो ते है कि छीन कर खाने वालों का कभी पेट नहीं भरता और बांट कर खाने वाले कभी भूके नहीं मरते कर्म का थपड़, इतना भारी और भयंकर होता है कि हमारा जमा किया हुआ पुन्य कब खतम हो जाए पता ही नहीं चलता फिर तो राजा को भी भीक मागनी पड़ जाती है इसे लिए किसी के साथ छल कपट करके उसकी आत्मा को कभी न दुखाए अकेले हम बूंध है, मिल जाएं तो सागर है अकेले हम धागा है, मिल जाएं तो चादर है अकेले हम कागज है, मिल जाएं तो किताब है अकेले हम शब्द है, मिल जाएं तो सुन्दर रचना है अकेले हम इट है, मिल जाएं तो सुन्दर इमारत है जीवन का आनंद मिल जुलकर रहने में है चल कर देखा है अकसर मैंने अपनी चाल से तेज साहब परवक्त और तकदीर से आगे कभी निकल न सका जिसके पास अपने हैं वो अपनों से जगडते हैं जिसका कोई अपना नहीं वो अपनों को तरसते हैं नकल हम होंगे नकोई गिला होगा, सिर्फ सिम्टी हुई यादों का सिलसिला होगा, जो लम्हें हैं, चलो हस के बिता दे, नजाने कल जिन्दगी का क्या फैसला होगा, जन्म अपने हाथ में नहीं, मरना अपने हाथ में नहीं, पर जीवन को अपने तरीके से जीना अपने हाथ में होता है, मस्त रहो, मुस्कुराते रहो, सब के दिल में जगहा बनाते रहो, सब का खयाल रखो, पर अपना भी खयाल रखो, हमेशा मुस्कुराते रहो, कभी अपन के लिये